बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बात कर रही हूँ कि अगर आपके गोडे गिट्टों से आवाज़ें आती हैं तो इसका क्या मतलब है और इसे कैसे डिफ्रेंशिएट करना चाहिए। सबसे पहले ये जो आप उंगलियों के कड़ाके निकालते हैं और इससे जो आवाज़ आती है, ये जॉइंट्स के बीच जो नाइट्रोजन गैस होती है, बबल्स होते हैं, वो एस्केप करते हैं। इस प्रोसेस को कैविटेशन कहते हैं। इसका ये मतलब नहीं है, चाहे आपको किसी ने कितना भी कहा है कि आपकी हड्डियां कमज़ोर हैं, आप बहुत कड़ाके बजाते हैं तो आपकी हड्डियां कमज़ोर हो जाएंगी, आपको आर्थराइटिस हो जाएगा। ये एक मिथ है। ऐसे लोग जो बहुत वर्क करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, पुशअप्स करते हैं और कड़ाके की आवाज़ें आती हैं, तो मोस्टली मेजॉरिटी ऑफ केसेस में मसल्स बोन्स पर रब करता है तो इसकी फ्रिक्शन होती है। ये फ्रिक्शन की आवाज़ होती है। बहुत देर से बैठकर उठें तो आवाज़ आती है। सीढ़ियाँ चढ़ते हुए आवाज़ आती है। ये एज के साथ भी होता है। उम्र के साथ हड्डियों का फ्लूइड कम हो जाता है जिसकी वजह से भी आवाज़ आती है। टेंडन्स में कोलेजन भी कम हो जाता है एज के साथ। एज के बढ़ने से रीजनरेट होना कम हो जाता है। आपके बैड लाइफस्टाइल से और जेनेटिक प्रॉब्लम से भी कम हो जाता है, तो ये प्रॉब्लम आपको आना शुरू हो जाता है। इसके लिए आपको डाइट अच्छी लेनी है। खुराक में आपके पास बेस्ट सोर्स है बीफ, मटन या चिकन। मीट की हड्डियों की यखनी लें डेली। वो लोग जो 50 से 55 क्रॉस कर गए हैं वो हाइड्रोनिक एसिड के इंजेक्शंस भी ले सकते हैं। दैट्स नॉट अ बैड ऑप्शन, लेकिन अर्ली स्टेजेस में आप डाइट से ही कवर करने की कोशिश करें, इट्स मोर बेटर। और सबसे इम्पॉर्टेंट, मोशन इज़ लोशन। जब आप चलते हैं तो आपके मसल्स एंड बॉडी ठीक रहती है। जो लोग एक जगह पर बैठे रहते हैं उनकी लाइफ में चलना फिरना नहीं होता, हरकत नहीं करते, उनके जॉइंट्स में फ्लूइड बनना कम हो जाता है, कोलेजन भी कम हो जाता है, जिससे बहुत सारे इश्यूज स्टार्ट हो जाते हैं। हरकत में बरकत है। खुराक के साथ साथ सबसे बेस्ट है कि आप चलते फिरते रहें, एक्टिव रहें, अपने रोज़मर्रा के काम खुद करें। इसके अलावा अपना विटामिन डी लेवल भी चेक करवाएं। अगर कम है तो आप विटामिन डी के सप्लीमेंट्स ले सकते हैं। अगर आवाज़ों के साथ साथ स्वेलिंग भी है जॉइंट्स में तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। यूरिक एसिड चेक करवाएं ताकि बीमारी को बढ़ने से पहले ही इसका क्योर कर सकें और आप मज़ीद किसी नुकसान से बच सकें। बिकॉज़ हेल्थ इज़ वेल्थ, जान है तो जहान है। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और प्यारा सा कमेंट भी कर दें। अल्लाह हाफिज़।